मेरा नाम असलम मखदूम कुरैशी है। मैं 31 साल का हूँ। मेरी टॉय की शॉप है। मैं खुद बनाता हूँ। वेल्डिंग के बिगर बनाता हूँ। वेल्डिंग नहीं, बिना मशीन के बनाता हूँ, हाथों से बनाता हूँ। ये मेरा काम चालू है 3 साल से। घर में ही ऐसे बहुत सारा सामान था मेरा। स्टोर रूम में बहुत सारा सामान था। एक दिन मैं भी ऐसा स्टोर रूम में घुस गया। फिर मैंने बेरिंग, पंखे का जुना बेरिंग था, उसको जोड़ के एक छोटी सी बाइक बनाई और शॉप पे मैंने रख दिया बेचने के लिए, तो बिक गई। तो जब इतना मेरे में वो टैलेंट है कि बिना मशीनरी के मैं ये सब कर रहा हूँ, तो मशीन मिल जाने के बाद और निखर के आएगा और अच्छा दिखेगा और साफ़ सुथरा हो जाएगा और बहुत अच्छे लेवल पे जाएगा ये सामान। मोटर बाइक गैरेज, ऑटो गैरेज, कार गैरेज। क्या जरूरत है? मुझे क्या जरूरत है?